बाईं ओर भोजन नली है और दाईं ओर श्वास नली है। ऑक्सीजन दाईं ओर जाती है। रास्ते में ये दो राह क्यों हैं? खैर कोई एक चुन लेती हूँ। चलो बाएं चलते हैं। खाने का समय। पहला खाना सिर्फ हवा कैसे हो सकता है? मेरी गलती, गलत मोड़ ले लिया। ऑक्सीजन अभी तक क्यों नहीं पहुंची? मैं यहाँ मुश्किल से टिकी हुई हूँ। डॉक्टर, मेरा बच्चा जन्म के तुरंत बाद सांस लेने में क्यों संघर्ष कर रहा है? ये ट्रैकियोसोफेगल फिस्टुला है। निचली भोजन नली श्वास नली से जुड़ी हुई है। हमें तुरंत सर्जरी की तैयारी करनी होगी।